भाई तुमने सोचो, अगर दुनिया के 8 अरब लोग एक साथ चीख दे तो क्या हुई है? मतलब धरती हिल जाए या फिर कछु और हुई है? और अगर तुम सोच रहे हो कि धरती हिल जाए तो ना ना ना, धरती में इतना वजन रहता है कि अगर 10 लाख अरब लोग भी चीखें तो धरती 1 इंच भी ना हिले। तो फिर हुई है का? तो देखो, जब एक इंसान चीखते तो बाकी चीख की स्पीड 160 से 70 किलोमीटर तक होता है, और अगर अपन 8 अरब से गुणा करें तो तुम ही गिन लो। मतलब अगर 8 अरब लोग एक जगह पर खड़े होकर चीखेंगे तो हर जगह आज आज। और हाँ, अगर इतने सारे लोग चीखेंगे तो आवाज इतनी हुई है कि लोगन के कान फटन लगे। मतलब धरती तो ना हिले, लेकिन जिनके बगल में 8 अरब लोग चीखेंगे बाकी वार जरूर लग जाए।